हेलो दोस्तों, हिंदी लुकअप में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आपने नोट किया होगा कि कई भाई बहनों को दांत रगड़ने की या जबड़े घिसने की आदत होती है। ज़्यादातर यह समस्या स्ट्रेस या एंजाइटी से जुड़ी होती है, यानी कि मानसिक तनाव और चिंता के कारण। दांत घिसने से आपको किसी प्रकार का नुकसान नहीं होता, लेकिन कुछ लोगों को कुछ लक्षण दिखाई दे सकते हैं, जैसे कि उनके जबड़े में दर्द रहना, सिर में दर्द रहना, कान में दर्द रहना। इसका सबसे बुरा प्रभाव दांतों पर पड़ता है। आपके दांत घिस जाते हैं, टूट फूट जाते हैं। दांतों पर ठंडा गरम ज़्यादा लगने लग जाता है। दोस्तों, ज़्यादातर लोगों में दांत घिसने, जबड़े रगड़ने का कारण मानसिक तनाव या डिप्रेशन की समस्या होना होता है। इसके अलावा यदि आप कुछ विशेष दवाइयाँ ले रहे हैं, तो दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट के कारण भी आपको दांत घिसने की समस्या आ सकती है। इसके अलावा जो लोग शराब पीते हैं या शराब का सेवन करते हैं, स्मोकिंग करते हैं, ड्रग्स लेते हैं, उनमें यह समस्या अधिक होती है। इसके अलावा जो लोग कॉफ़ी चाय का अधिक सेवन करते हैं, उनमें भी यह प्रवृत्ति देखने को मिलती है। इसके अलावा अनिद्रा की समस्या या दूसरी नींद से जुड़ी समस्याएं होने पर भी दांत घिसने या रगड़ने की समस्या सामने आ सकती है। ऐसे में इसका उपचार आपको डेंटिस्ट दे सकता है। डेंटिस्ट के पास आपको तब ज़रूर जाना चाहिए जब आपके दांत डैमेज हो गए हों, टूट फूट गए हों, आपके दांतों पर ठंडा गरम ज़्यादा लग रहा हो। इसके अलावा आपके जबड़े में या चेहरे या कान में दर्द की समस्या हो। यदि आपको मानसिक तनाव, डिप्रेशन की शिकायत है, तो आपको किसी अच्छे साइकेट्रिस्ट के पास जाना चाहिए, ताकि आपकी मानसिक तनाव, डिप्रेशन की समस्या दूर हो सके और आपकी यह जो दांत घिसने की आदत है, यह दूर हो सके। यदि आपकी समस्या कोई और है, तो डॉक्टर आपको या डेंटिस्ट आपको माउथ गार्ड जैसा कोई उपकरण दे सकता है, जिससे कि दांत आप घिस नहीं पाएंगे। इसके अलावा कारण के आधार पर डॉक्टर आपको इलाज देता है। तो यदि आपको दांत घिसने की, रगड़ने की आदत है, आपके दांत टूट फूट गए हैं, तो ऐसे में आपको डेंटिस्ट के पास जाना चाहिए। और यदि आपको डिप्रेशन, मानसिक तनाव की समस्या है, तो ऐसे में आपको साइकेट्रिस्ट के पास जाना चाहिए। आपका इलाज आसानी से हो जाएगा। तो दोस्तों, ये थी छोटी सी लेकिन ज़रूरी जानकारी जो हमारे अनुसार आपको बताना ज़रूरी था। तो आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।